ये फॉक्सवैगन का विंटो गाड़ी है और आप देख सकते हैं ये गाड़ी में चेक इंजन लाइट आ रहा है और हीटर का लाइट यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है। ये ब्लिंक नहीं होना चाहिए और साथ साथ चेक इंजन लाइट आ रहा है और जो अपना गाड़ी है वो स्टार्ट है, आप देख सकते हैं आरपीएम 900 पे है। तो ये होना नहीं चाहिए। तो ये क्यों होता है, जब कुछ भी इलेक्ट्रिकल पार्ट्स ख़राब होता है ना तो यहाँ पे ये साइन आ जाता है और ये जो कॉइल का लाइट है वो ब्लिंक करना चालू हो जाता है। तो ये चीज़ को हम इसमें डायग्नोस करेंगे और डायग्नोस करके इसका जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व करेंगे। और गाड़ी में एक प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी में पिकअप तो बिल्कुल नहीं है, ब्रिज वगैरह तो चढ़ती ही नहीं है। तो ये चीज़ हम देखेंगे ब्रिज क्यों नहीं चढ़ती है, किस लिए नहीं चढ़ती है, तो ये सब पूरा डायग्नोस करेंगे और प्रॉपर जो है ये इसमें सॉल्व करेंगे। तो जैसे कि मैं स्कैनिंग किया हूँ, आप देख सकते हैं जो स्कैनिंग में फॉल्ट आया है सिलेंडर नंबर 1 इंजेक्टर सर्किट ये आ रहा है और फिर कूलेंट पंप भी। तो इसमें दो प्रॉब्लम है, एक तो अपना कूलेंट पंप डालना पड़ेगा, दूसरा जो ये इंजेक्टर नंबर 1 सर्किट आ रहा है ना, इसका एक इंजेक्टर जहाँ तक मुझे लगता है ख़राब है, क्योंकि जब मैं इसको एक्सीरेशन करता हूँ ना तो ये काफ़ी नॉकिंग करती है। तो चलो मैं एक बार आपको साउंड सुनाता हूँ। ये देखो, ये देखो, ये देखो, यानी 800 से 1300 के आरपीएम के बीच में ना काफ़ी नॉकिंग करती है। और गाड़ी में ना थोड़ा मिसिंग है, मतलब एकदम जो स्मूथ रहना चाहिए ना वो स्मूथनेस नहीं है। और ये देखो कड़कड़ा रही है, नॉकिंग है, ये देखो, ये देखो। तो ये चीज़ इसमें प्रॉब्लम है। तो चलो फिर मैं आपको एक बार इंजन साइड भी दिखाता हूँ, फिर उसके लिए क्या क्या खोलेंगे, क्या क्या चेंज करेंगे, ये वीडियो सब मैं बताऊँगा। तो स्कैनर को करते हैं साइड में और चलते हैं इंजन साइड। तो आप देख सकते हैं मैं इंजन साइड आ गया हूँ। इसका जो इंजन है ना काफ़ी अनबैलेंस है, हिल रहा है। तो इसका जो 1 नंबर इंजेक्टर है ना ये काम नहीं कर रहा है, ये वाला। और दूसरा जो है इसका कूलेंट पंप है वो भी शॉर्टेज बता रहा है। तो वो सब हम देखेंगे। बाकी तरह ऐसा कुछ वायर वगैरह तो नहीं कटा है। तो जो भी अपना प्रॉब्लम है ये इंजेक्टर का है, तो ये अपने को ये डालनी पड़ती है। जो इलेक्ट्रिकल पार्ट्स है ना सिर्फ अपने को यही चेंज करना रहेगा, बाकी ये जो मैकेनिकल पार्ट्स है ये सर्विस में इसका काम हो जाएगा। ये इतना ना अपन चेंज कर देंगे, ये नट खोल के। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मैं दूसरा इंजेक्टर ना लाके लगा दिया हूँ। तो अपने इंजेक्टर में क्या हुआ था ना, जो अपना इंजेक्टर है वो निकल नहीं रहा था, क्योंकि 1 से 2 दिन ट्राई किए लेकिन बिल्कुल ही जाम था। फिर इसमें क्या होता था मालूम है, फिर वो लास्ट में हेड ही खोलना पड़ता था। और इसका ये जो है ना ये प्लास्टिक का रहता है, ये कई बार रहता है टूट जाता है। तो फिर क्या उसमें होता है, काम बढ़ जाता है। तो मैं क्या किया हूँ ना, अपना ये जो है ये इंजेक्टर की ये जो सॉकेट है ये सर्किट ख़राब था, तो ये सर्किट जो है मैं रिप्लेस करके ले लिया हूँ। अभी मैं नया लगा के ले लिया हूँ। सो चलो गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, फुल कोड वगैरह क्लियर करते, फिर मैं आपको साउंड सुनाता हूँ। तो जो भी अपना प्रॉब्लम था इसका है, इसमें अपना प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। और साथ ही साथ ना इसका आप देख सकते हैं कूलेंट रोटरी पंप भी मैं लगा के ले लिया हूँ। तो अपना जो इंजेक्टर है, इंजेक्टर को भी मैं कंप्लीट फिटिंग कर दिया हूँ। और ये जो अपना रोटरी पंप है इसको भी मैं कंप्लीट फिटिंग कर दिया हूँ। इसका वायरिंग काफ़ी कटा वटा भी था और इसको मैं कंप्लीट नहीं किया, अभी इसका 3 स्क्रू लगाना है। फिलहाल अपने को अभी चेक करना जो अपना प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है कि नहीं। तो चलो फिर अभी इंजन का साउंड वाउंड सुनते हैं क्या है, फुल कोड वगैरह देखते हैं। तो सबसे पहले मैं कवर लगा देता हूँ, क्योंकि फिटिंग तो सारा करके ले लिया हूँ। चल एक बार फुल कोड को डिलीट कर, इग्निशन ऑन कर, गाड़ी स्टार्ट कर। तो अभी आप देख सकते हैं अपना गाड़ी स्टार्ट है। और मैं जो इंजन का साउंड है ना आपको वो सुनाता हूँ, क्योंकि पहले कैसा साउंड था वो तो आप सुने ही थे, एकदम ट्रैक्टर जैसा था। और अभी आप सुन सकते हैं एकदम साइलेंट हो गई, एकदम स्मूथ हो गई है। ये देखो कोई भी नॉकिंग नहीं है, कोई भी एक्स्ट्रा साउंड नहीं है, जो ओरिजिनल इसका साउंड है वही होगा। एक चीज़ और बताता हूँ, ये इंजेक्टर डालने के बाद ना बहुत सी बार रहता है कोडिंग करना रहता है, बट अपने में ऐसा कुछ कोडिंग वोडिंग का ज़रूरत नहीं पड़ा। अपने को ना इंजेक्टर मैचिंग करना रहता है, ये जो इसका पार्ट नंबर है ना उसको मैच करना रहता है। तो ये सब का तो वीडियो ऑलरेडी मेरा पड़ा हुआ है, ये सब इसीलिए मैं कवर नहीं किया।
बाकी का ऐसा कुछ कोडिंग वगैरह ज़रूरत नहीं पड़ा, ना माइक्रो एडेप्टेशन की ज़रूरत पड़ी है। सिर्फ अपने को ना ये जो इसका सीरियल नंबर रहता है ना, ये मैच करना रहता है, वो भी उसको ईसीएम से मैच करना रहता है। इन फ्यूचर कभी ख़राब होगा तो मालूम पड़ जाएगा 1 नंबर सिलेंडर का इंजेक्टर ख़राब है। आप साउंड सुन सकते हैं, एकदम ज़ीरो साउंड है। तो जो भी अपना प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।